रात का 9 बजने वाला है। अभी स्विगी में एक ऑर्डर आया है। ऑर्डर में कि एक मैगी है, वेज मोमो है, तो उसको जल्दी जाके बना देते हैं, प्रिपरेशन करके हैंड ओवर कर देते हैं, क्योंकि 19 ही मिनट ही हाथ में है, तो जल्दी जल्दी बनाना ही पड़ेगा। अभी मैगी का जो है, मैगी में जो था वेजिटेबल जो था वो दे दिए हैं। मैगी बनने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। मैगी अच्छा से बॉईल हो गया। अब इसमें अपना मसाला पड़ेगा, जिससे मैगी का टेस्ट थोड़ा अच्छा बन जाए। तो अब मसाला देते हैं। मैगी है पूरा रेडी हो गया है, पैक होने का पैक भी कर दिए हैं। वही भेज मोमो, ये भेज मोमो पैक हो गया। इधर जो है मैगी भी हो गया। अब उसको पैक करके देने जा रहे हैं।